चलिए आज एक कफ एंड कोल्ड का एक रेमेडी बनाते हैं। कलौंजी लेंगे, सूखा हुआ अदरक, पिपली लेंगे, थोड़ा खांसी में जो यूज़ होता है हरीड़ा, तो वो खांसी वाला हरीड़ा तोड़ कर उसे लेंगे। इसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करके इसे क्या करेंगे, ग्राइंडिंग पॉट में डालकर इसे पीस लेंगे, चिकना पाउडर बना लेंगे। चिकना पाउडर बनाकर इसे क्या करेंगे, थोड़ा सा पाउडर लेंगे, इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा हनी मिला लें। हनी मिलाकर इसे यूज करेंगे तो ये तुरंत ही लाभदायक है। आप इसे यूज एक बार ज़रूर करें। ऐसे ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें। मिलती हूँ और एक नई रेसिपी के साथ में। अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखेंगे।